इस तरीके से। डालने को तो रुक तो जमा है मैं भी सर्दी मतलब कि ऐसी हो गई क्या, मतलब कि ऐसी चलेगा बगैर पैसे दिए। उसका पैसे तो करवा दिया था ना, और 500 रुपये रह गया ना खाली। वो पैसे तो करवाए उसी दिन उसी समय करवाया था। आपके पेटीएम पे क्या नहीं था पैसा? मेरे का पेटीएम का है। वो क्या बात करते हो, रुको हाँ दिखाता हूँ। हाँ टिंकू बोलो। हाँ मना कर दूँ ना? बस बस चलो आ जाओ, थैंक यू। चलो चलो ठीक है, कितने दे देंगे? चलो ठीक है लेके आ जाओ, लेके आ जाओ। पैसे आपको आए नहीं थे उसी दिन? गया उसको बेटे को भेज दिया था, उसने कर दिया तुरंत। आपको व्हाट्सअप भी भेजा, ये आपका व्हाट्सअप है मेरा नहीं, ये देखो आपने देखा भी है, देखने पे डबल आता है। जूस एक गिलास 40 रुपये का देता बड़ा पका लिख रहे 30 पका 40 कहाँ लिख रहे? ओए ये क्या चीज़ है? ये कहाँ लगेगी? यो पीछे रहेगा टंगा जाकर पूछ की डाल जब चलेगी बढ़िया। सामने जाएंगे तो मांगेंगे दूसरे का ऊपर डाल देना। इन्हें अंदर दही रख दूँ ना मैं? हाँ ऊपर डाल देना। इन्हें दही रख दें अंदर में रख के नहीं रख। योगा चीज़ है।